लॉट में हमारे पास किफूजी कंपनी का हेयर ड्रायर दोबारा स्टॉक में है। ज़बरदस्त क्वालिटी और फिनिशिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त होती है। जितनी भी इंपोर्टेड प्रोडक्ट होती है उसकी 3 प्लग में ये बनते हैं, ठीक है। इसके साथ आपको कंसंट्रेटर और डिफ्यूज़र भी मिल जाएगा। मैन्युफैक्चरिंग हर चीज़ की चाइना से होती है। यहाँ पे आपको फोकस हो रहा है मैनचेस्टर यूके। ओरिजिनल प्रोडक्ट है, हाई क्वालिटी, सालून वगैरह में आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको 2 स्पीड्स मिलेंगे, 3 हीटिंग ऑप्शन और टर्बो कूल टच का भी आपको मिल जाएगा। काफ़ी ज़बरदस्त इसकी स्पीड्स होती है और हीटिंग में इसकी आपको वार्म मोड भी मिल जाएगा, कूल भी मिल जाएगा और फुल हॉट भी आपको मिल जाएगा। लिमिटेड स्टॉक में अवेलेबल है, जिसको भी चाहिए अभी ऑर्डर प्लेस करो और अपने लिए फ्री होम डिलीवरी मंगवाओ।